हेलो मिस्टर प्रिंस भाई। कोई आपको तहे दिल से कॉल कर रहा है मिस्टर प्रिंस भाई। कृपया करके अपना कॉल उठा लो प्रिंस भाई, वरना आपका फ़ोन कट हो जाएगा। प्रिंस भाई प्लीज़ पिक अप द कॉल, योर फोन इज रिंगिंग प्रिंस भाई। किसी ने आपको तहे दिल से कॉल किया है जी, कृपया अपना कॉल उठाकर देखिए किस व्यक्ति ने आपको इतना अर्जेंट कॉल किया है। अपना जरा से टाइम निकाल लीजिए प्रिंस भाई। हेलो मिस्टर प्रिंस, प्लीज़ पिक अप द कॉल।